आप देख रहे हैं द क्रेजी मैन न्यूज चैनल। हौसला सच दिखलाने का, सच तो दिखला कर रहेगा। उत्तर प्रदेश का जेपी नगर जिला अमरोहा, हजरत भूरे खां शहीद पहलवान। देखिए हजरत भूरे खां शहीद पहलवान का दर है और देखिए यहाँ पर मस्जिद बनी हुई है और देखिए ये दरगाह है। यहाँ तोते शरीफ का भी मज़ार बना हुआ है, यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको। उत्तर प्रदेश का जेपी नगर ज़िला अमरोहा, ये हज़रत भूरे खां शहीद पहलवान का दर है। और यहाँ की मिसाल है कि यहाँ से ट्रेन नहीं गुजरती थी, ट्रेन रोक दी गई थी और यहाँ हर ट्रेन सुपरफास्ट हो या पैसेंजर्स हो या कोई भी ट्रेन हो, यहाँ सलामी दिए बगैर नहीं जाती। यहाँ देखिए, दिखा रहा हूँ आपको पूरी ये दर है, हज़रत भूरे खां शहीद पहलवान का दर है। और यहाँ की एक करामात है कि यहाँ पर काली खांसी हो या अपनी मन्नत के लिए लोग यहाँ पर आते हैं। ये मुसाफिर खाना बना हुआ है, यहाँ मुर्गा चढ़ाते हैं। देखिए मुर्गा रोटी यहाँ पर बनाते हैं लोग अपने हाथ से। अगर किसी को काली खांसी हो, काली खांसी इसको देखिए, ये मुसाफिर खाना है। यहाँ देखिए लोग आते हैं, अपनी मन की मुरादें लेकर के आते हैं। और ये यहाँ देखिए, यहाँ अपने हाथ से काली दाल जिसे काली दाल कहा जाता है, काली दाल अपने हाथ से बना करके, सादी दाल बना करके और सादी दाल बना करके यहाँ से बांटी जाती है। और यहाँ श्रद्धालु आते हैं तो देखिए यहाँ अपने मन की मुरादें लेकर के आते हैं। ये तो पूरा दर है उत्तर प्रदेश का, ये जेपी नगर ज़िला अमरोहा है। और ये वो दर है हज़रत भूरे खां शहीद पहलवान, जो जीती जागती एक मिसाल है, करामात है में। यहाँ किसी को भी कितनी भी भयंकर खांसी हो, काली खांसी हो, और यहाँ काली दाल बना करके बांटते हैं, उसको खिलाई जाती है। तो देखिए ये पूरी तरह से दिखा रहा हूँ, ये मुसाफिर खाने बने हुए हैं, ये मुजाबिर हैं और ये वो दर है उनका।